अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक भाई हमारे पास बाइक लेकर आए हैं जिसमें ना चिड़ियों की आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है। ठीक है, फुल टाइट करने के बाद भी ना इसकी आवाज़ ख़त्म नहीं होती। तो इसका मसला हमने ये देखा है कि इसकी जो पिन है ना वो होल्डर में ढीली है। ये देखें, जैसे हम दबाते हैं तो हरकत करती है। इसको हमने निकाल लिया है, ये देखें बिल्कुल साफ़ है। अब हमने इस पर डॉट लगा दिए हैं, ठीक है, देख रहे हैं आप। और इसके बाद हमने इसको फिट किया है। फिट करने के बाद अब देखें इसमें वो प्ले ख़त्म हो चुकी है और इंशाल्लाह ये बाइक अब बिल्कुल सुन होकर चलेगी, बिल्कुल साइलेंट मोड पे चलेगी। शुक्रिया दोस्तों।